होता है। तभी एक आदमी आता है और उसे बेरहमी से पीट देता है। कुत्ता रोता है, सहता है। कुछ देर बाद दो छोटे कुत्ते आते हैं और उस घायल काले कुत्ते को भी पीटते हैं। काला कुत्ता और टूट जाता है, पर हारता नहीं। अगले दृश्य में वो कुत्ता जिम में दिखता है, भारी भरकम वजन उठाता है, पुशअप करता है। धीरे धीरे उसकी बॉडी बन जाती है, मजबूत और ताकतवर। फिर वही दो कुत्ते आते हैं, पर अब वो काला कुत्ता उन्हें जोरदार धो डालता है।